ऑल चाइना मोबाइल, किसी भी चाइनीज मोबाइल में अगर कीपैड ऑल बटन सिर्फ ऑन ऑफ छोड़कर बाकी कोई काम नहीं कर रहा है तो LG 35 से जो कनेक्टर है 4 पिन वो आप निकाल दीजिए। और निकालने के बाद इस CC को निकालने के बाद फिर दूसरा लगा दीजिए साफ करके ट्रैक। और ऑल चाइना कीपैड का ये सॉल्यूशन है बनाने का। जो कोई भी बटन नहीं काम कर रहा है वो काम करेगा। ठीक है, तो ऐसा वीडियो आपको मिलते रहेगा, इसलिए मेरा चैनल को आप सब्सक्राइब करें।